हाय दोस्तों, मैंने आज DDR3 8GB PC का रैम मंगवाया है फ्लिपकार्ट से, जो अभी अभी डिलीवरी हुआ है। देख सकते हैं, ये रहा 8GB DDR3। ये 1600 मेगाहर्ट्ज़ वाला रैम है, PC का है। मेरा जो PC वाला रैम ख़राब हो गया था, उसके लिए मैंने मंगवाया है। उसको ओपन करते हैं। ये देखिए, हाइनिक्स का अच्छा रैम है इसका। और इसको मैं PC में लगाता हूँ, देखता हूँ ये काम करता है कि नहीं। देख सकते हैं, ये PC है मेरा। इसमें मैं रैम इंस्टॉल कर रहा हूँ। एक लगा हुआ है पहले से, और ये लगा लगा दिया है। PC को स्टार्ट करके देखता हूँ कि ये काम करता है कि नहीं। PC स्टार्ट हो गया है। अब देखता हूँ ये रैम काम कर रहा है कि नहीं। तो इसके लिए दिस PC में जाके प्रॉपर्टीज पर चेक करना है। अब देखिए, पहले से 4GB था, अब 12GB शो कर रहा है। इसके लिए एक ट्रिक और है चेक करने के लिए, कंट्रोल शिफ्ट एस्केप। इससे आपका टास्क मैनेजर खुलेगा। यहाँ पर आप परफॉर्मेंस में जाके आप मेमोरी में जाके चेक कर सकते हैं। देखिए, 12GB यहाँ है। तो ये गाइस प्रॉपर काम कर रहा है।